My dear students, first of all, I am wishing you a beautiful day. In this video, we are going to start the lesson number 5 of our maths. Fifth lesson, that is decimal fractions. So, bachcho, what do you mean by fraction? Fraction kise kehte hain? Fraction tells us how many parts of a whole we have. Fraction ka matlab क्या होता है? It's not complete, whole. एक whole object को कितने division में किए और उसमें से कितना हमने select किया? That is fraction. For example, this is a whole object. This is one circle. It's a one. One means the whole. One का मतलब हो गया पूरा. Okay? इसमें अभी मैंने एक line इस तरफ बनाया. Now it became two parts. So if I take one part out of these two, that is a fraction. That means 1/2. Do number ke beech mein ek slash hoga. Barabar 1/2. This is numerator and this is denominator. So this denominator shows that into how many parts the whole object is made. Yeah, divided. And the numerator shows that how many parts out of the whole, out of the total parts we have. मतलब न्यूमरेटर दिखाता है कि कितना पार्ट्स हमारे पास है, डिनोमिनेटर दिखाता है कि टोटल कितना पार्ट्स में वो वन ऑब्जेक्ट को डिवाइड किया है. इफ आई मेक अनदर वन, नाउ इट चेंज्ड इनटू, या इट इज डिवाइडेड इनटू 4 इक्वल पार्ट्स. नाउ इट इज टोटल 8 इक्वल पार्ट्स. बराबर. सो फ्रैक्शन मीन्स हाउ मेनी पार्ट्स ऑफ अ होल ऑब्जेक्ट वी हैव. एक बड़ा ऑब्जेक्ट का, एक सिंगल ऑब्जेक्ट का कितना पार्ट बनाकर उसमें से कितना पार्ट हमारे पास है, दैट इज अ फ्रैक्शन. दैट मीन्स फ्रैक्शन ऑलवेज, द नॉर्मल फ्रैक्शन, दैट इज प्रॉपर फ्रैक्शन, ऑलवेज शोज अ नंबर लेस देन वन. वन से कम, जीरो नहीं, जीरो से ज़्यादा, वन से कम. जीरो ऑब्जेक्ट नहीं, हमने कुछ तो ऑब्जेक्ट यहाँ पर लिया है ये लेने से, पर वन पूरा नहीं है. सो दैट इज 1/8 हियर. This fraction is always greater than 0 and less than 1. Okay, agar wo jagah mein humne 2 integer 1/8 likhe hote, that means we have already 2 object full. 2 complete object we have and 1/8 part of the third object. Do object complete hai aur uske baad teesra same object ka, same kind of teesra object ka 8 pieces mein se ek piece. So this fraction is greater than 1, but ये fraction 1 से छोटा होता है. तो ये हमने already study किया हुआ है. These are the common fractions. Now we are going to study about the decimal fractions. So here we are, the examples of common fractions: 1/5, 7/9, 11/17. All these are proper fractions. That means less than 0. This is less than 1, I'm really sorry, less than 1 and greater than 0. 12/5 is an improper fraction, this is greater than 1. क्योंकि इसको हम क्या कर सकते हो, divide करके mixed number में कर सकते. This is a mixed number, this also is greater than 1 because already 3 whole plus 1/2 part of the 4th one. Okay, तो ये common fraction हो गया जो हमने already study किए. Decimal fraction is also a kind of fraction only. Decimal fraction भी एक kind of fraction है. What is a decimal fraction? A fraction where the denominator is a power of 10. What do you mean by power of 10? Power of 10 means 10. 10 is a power of 10. Now, 10 tens are 100. 100 is another power of 10. 10, 10, 10. 10 into 10 into 10. That is a third power of 10. It will be 1000. 10 into 10 into 10 is 1000. So, the power of decimal fractions may be, yeah, can be 10 or 100 or not the power, the denominators of decimal fractions be 10, 100, 1000, 10,000, lakh, 10 lakh and so on. So, yahan par jo denominator hai, 5 hai, 9 hai, 17, 5, 2 wagere, iske jagah mein agar 10 ya 100 या फिर 1000 या फिर 10,000 और या वो भी नहीं तो लाख, 10 लाख, इस तरह जो नंबर्स होगा
ऑल दीज आर पावर्स ऑफ टेन, ये सब पावर ऑफ टेन है, इसमें से कोई भी अगर डिनोमिनेटर में आया देन वी कैन से दैट इट इज़ अ डेसिमल फ्रैक्शन, वो एक डेसिमल फ्रैक्शन है. एंड डेसिमल फ्रैक्शन कैन बी रिटर्न विद अ डेसिमल पॉइंट. डेसिमल फ्रैक्शन को हम डेसिमल पॉइंट यूज करके लिख सकते हैं. व्हाट इज अ डेसिमल पॉइंट? इफ वी पुट अ पॉइंट अ टाइनी डॉट बिटवीन टू नंबर्स, इट इज अ डेसिमल पॉइंट. अगर हमने दो नंबर के बीच में एक पॉइंट डाला तो वो डेसिमल फ्रैक्शन हो गया. कॉमन फ्रैक्शन में हम एक स्लैश डालते हैं दो नंबर्स के बीच में, डेसिमल फ्रैक्शन में हम एक पॉइंट डालता है दो नंबर्स के बीच में. यहाँ पर मैंने कुछ एग्जांपल डेसिमल फ्रैक्शन का दिया जो हमने कन्वर्ट किया है कॉमन फ्रैक्शन को डेसिमल में. 7/10 इज अ कॉमन फ्रैक्शन एंड इफ इट इज कन्वर्टेड इन टू डेसिमल फ्रैक्शन इट विल बी 0.7. आई विल टेल यू हाउ टू डू इट. नेक्स्ट वन 17/100 इट्स अ कॉमन फ्रैक्शन एंड इफ इट इज कन्वर्टेड इन टू डेसिमल इट विल बिकम 0.17. 413/1000 इज अनदर कॉमन फ्रैक्शन एंड इट इज कन्वर्टेड इन टू डेसिमल एज 0.413 एक्सेट्रा एक्सेट्रा. इफ यू लुक इन टू दिस फर्स्ट वन 7/10 दैट मीन्स सम ऑब्जेक्ट इज डिवाइडेड इन टू 10 पार्ट्स एंड वी हैव टेकन 7 आउट ऑफ दैट. कोई तो एक ऑब्जेक्ट है, कोई तो एक होल ऑब्जेक्ट, उसे हमने 10 पीसेस में किया, 10 पार्ट्स में डिवाइड किया, उसमें से 7 पार्ट हमने सेलेक्ट किया, दैट इज 7/10. और इसे किस तरह डेसिमल में करेंगे? यहाँ पर ये 7/10 के इधर पहले कोई नंबर्स है? नो. सो वी विल राइट 0, नो नंबर हियर. यहाँ पे मिक्स फ्रैक्शन नहीं है, सो नो इंटीजर. पॉइंट, डिनोमिनेटर में कितने जीरो है? हाउ मेनी जीरोस डस द डिनोमिनेटर हैव? डिनोमिनेटर के पास कितना जीरो है? ओनली 1 0. सो यू हैव टू कीप 1 प्लेस. ये 7 इधर रखा, ओके. अदरवाइज आई कैन से दैट ये 0 के बदले 7 लिखो, ये 0 के बदले 7 लिखो, 1 के बदले पॉइंट डालो. नो मोर नंबर लेफ्ट हियर, सो यू कैन पुट अ 0 हियर. अनदर 1, अभी इसी तरह देखो 17/100, यानी कोई तो एक होल ऑब्जेक्ट को 100 पीसेस किया है, 100 इक्वल पार्ट्स करके उसमें से कितना सेलेक्ट किया है? 17 पीसेस सेलेक्ट किया है, या 17 पार्ट्स आउट ऑफ 100 पार्ट्स. तो हम क्या करेंगे इसके लिए? इसको अगर डेसिमल में करना हो तो इस ज़ीरो के लिए वो जगह में 0 के बदले 7, इस 0 के बदले 1, और 1 के बदले पॉइंट, और नथिंग इज लेफ्ट हियर, यू पुट अ 0. ओके, नेक्स्ट नंबर को हम लेते हैं 413/1000. दैट मीन्स समथिंग, सम होल थिंग, कोई तो एक पूरा एक सिंगल चीज, वो कोई भी ऑब्जेक्ट हो सकता है, इवन कोई नंबर्स हो सकता है, ओके. उसको 100 पार्ट्स में, इवन सेकेंड्स, टाइम, एनीथिंग, is divided into 1000 parts and we have taken 413 parts out of those 1000 and it can be written in the decimal form as 0.413. ध्यान देना है यहाँ पर डिनोमिनेटर में आपका 3 जीरोस है तो आपके पॉइंट के बाद 3 डिजिट्स होना चाहिए. डिनोमिनेटर में एक जीरो है तो आपका पॉइंट के बाद एक डिजिट होना चाहिए. डिनोमिनेटर में 2 जीरो है, पॉइंट के बाद आपका 2 डिजिट्स होना चाहिए. सो दैट्स वाई हियर देर आर 3 डिजिट्स इन द, सॉरी 3 जीरोस इन द डिनोमिनेटर. सो वी हैव रिटन ऑल द 3 डिजिट्स आफ्टर पॉइंट एंड बिफोर दैट वी पुट अ 0, बिकॉज वी नेवर राइट पॉइंट डायरेक्टली. 0.1413 इज नॉट नॉर्मली रिटन, सो वी हैव टू एड अ 0 बिफोर दैट. इफ आई एम राइटिंग ए नंबर हियर 5314/1000, ओके, इट्स अ एन इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, क्योंकि न्यूमरेटर इज बिगर देन डिनोमिनेटर. सो दिस नंबर, दिस फ्रैक्शन इज बिगर देन 1, ये फ्रैक्शन 1 से ज़्यादा है, बिकॉज डिनोमिनेटर लेस एंड द न्यूमरेटर इज मोर. सो दिस कैन बी रिटन इन द डेसिमल फॉर्म बाई यूजिंग द डेसिमल पॉइंट. For that, just count the zeros in the denominator. Denominator में का zero count करो, 3. तो आपका जो numbers आप यहाँ पर लिखेंगे decimal point के use करके, तो decimal point के बाद आपके पास 3 digits होना चाहिए.
अदरवाइज वी कैन थिंक दैट 0 4 का, A01 का, A03 का, और उसके बाद आपको पॉइंट डालना है. ओके, थ्री डिजिट्स, थ्री जीरोस थ्री डिजिट, सो 314 थ्री डिजिट हुआ. नाउ यू हैव टू पुट अ पॉइंट, एंड व्हाट इज लेफ्ट हियर, 5 इज लेफ्ट, दैट मीन्स 5.314. दिस नंबर इज ग्रेटर देन 1, सॉरी ग्रेटर देन 5 एंड लेस देन 6. 5.314 पूरे 5 के आगे कुछ और है, 5 एंड समथिंग, बट इट इज नॉट एज मच एज 6. 6 का उतना नहीं है, 6 से कम, बट 5 से ज्यादा. दिस नंबर इज बिटवीन 6 एंड 5. ओके, नाउ अनदर एग्जांपल, 17/10 इक्वल, ओनली 1 0 वी हैव इन द डिनोमिनेटर, सो वी विल हैव ओनली 1 डिजिट आफ्टर द डेसिमल पॉइंट. डेसिमल पॉइंट के बाद एक ही डिजिट होगा आपके पास. एंड व्हाट इज लेफ्ट इन द न्यूमरेटर, 1 इज लेफ्ट इन द न्यूमरेटर. एंड दिस कैन ऑल्सो बी आस्क्ड एज 1 integer 7/10. दिस ऑल्सो विल बी रिटन इन द सेम वे, 1 integer 7/10, ओनली 1 0, सो 1 डिजिट विल बी आफ्टर द डेसिमल पॉइंट. Nothing is left in the numerator, but there is a common number, there is a natural number here, so that we will write here 1.7. that means this and this, these two are same, ye dono same hai. Okay, so you must have got some idea of decimal fractions and common fractions. In your textbook there is an example given, Reshma bought some vegetables. Reshma ne kharida कुछ वेजिटेबल्स ली, दे इंक्लूडेड, मीन्स जो वेजिटेबल उन्होंने लिया वो इंक्लूडेड यानी उसमें शामिल होता है, 3/4 किलो पोटैटोस, कितना पोटैटो, 3/4 किलो, 1 किलो अनियंस, 1/2 किलो कैबेज एंड 1/4 किलो टमाटोस. व्हाट इज द टोटल वेट ऑफ द वेजिटेबल्स इन हर बैग, उनके बैग में, वेजिटेबल बैग में कितने किलो वेजिटेबल्स ऑल टुगेदर है. इससे पहले, ये सॉल्व करने से पहले हम देखते हैं किलो और 1/4 किलो, 3/4 किलो, 1/2 किलो, ये सब क्या होता है. ऑलरेडी वी हैव स्टडीड इन द प्रीवियस स्टैंडर्ड ऑल्सो अबाउट ऑल दीज थिंग्स, बट स्टिल वी विल गो एंड रिवाइज दैट. हियर यू हैव अ सर्कल, नाउ आई एम डिवाइडिंग दैट सर्कल इन टू 2 equal parts. ओके, 2 equal parts means 1 part, उसमें से आउट ऑफ 2 equal parts, if I take this 1 whole part, then I can say that 1 out of 2. 1 part I selected out of 2 different parts. Yeah, 2 equal parts, not different part, 2 equal parts. First of all, I made this circle into 2 equal parts, and out of those 2 equal parts, 1 part I took. That means 1 part I took out of 2, 1/2. And this is called half. This is called half. And if I make 4 equal parts, अगर मैंने 4 equal parts बनाया, and out of 4 equal parts, if I am taking only 1 part, 1 part I took out of 4, then it is called 1/4. A quarter. And if I take 2 parts out of 4, then automatically it will become half, because 2 part लिया मतलब ये पूरा ले लिया, तो half हो गया ना वो. ये पूरे ऑब्जेक्ट का हाफ हो गया अगर मैंने ये पूरा लिया तो. एंड सपोज आई टुक 3 parts आउट ऑफ 4 equal parts, देन 3 out of 4, दिस इज कॉल्ड 3/4. 3/4. नाउ वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट किलोग्राम्स, ग्राम्स. इमेजिन दैट इन द सर्कल, सर्क्यूलर एरिया, 1000 पीपल आर स्टैंडिंग. ये सर्कुलर एरिया में 1000 लोग खड़े हैं. ओके, तो मैंने इसको क्या किया, यहाँ से एक लाइन खींचा, एंड देन आई टोल्ड द पीपल टू गो टू बोथ द साइड्स, मीन्स इक्वल इक्वल पीपल शुड गो टू द सेपरेट पार्ट्स, ये पार्ट में आधा, ये पार्ट में आधा. 1000 लोग थे, मैंने कहा हाफ ऑफ लोग यहाँ और यहाँ, दैट मीन्स 1000 का हाफ लोग यहाँ पर और यहाँ पर. सो व्हाट इज द हाफ ऑफ 1000? Half of 1000, how much?
इट इज 500, इजंट इट? नाउ आई मेड वन मोर लाइन हियर एंड देन आई टोल्ड द पीपल टू डिवाइड इक्वली एंड स्टैंड ओवर हियर. सभी जगह में इक्वली डिवाइड, अपना नंबर को 1000 को इक्वली डिवाइड करके पूरे चारों जगह में खड़े हो जाओ. तो एक पार्ट में कम है लूंगी, यानी 1/4 पार्ट, दैट इज क्वार्टर. क्वार्टर लिया 1000 का, हाउ मेनी इट विल बी? उसको 4 से डिवाइड करो 1000 को, 1000 डिवाइडेड बाय 4, 4 इक्वल पार्ट में मैं कर रही हूँ. 4 2 8, 10 में से 8 गया, 2 लेफ्ट, टेकिंग द जीरो डाउन, 4 5 20, नथिंग लेफ्ट, टेकिंग द जीरो अगेन डाउन, 4 0 0. सो वी गॉट 250. 1000 का चार हिस्सा करेंगे तो उसमें का एक हिस्सा 250. सो 1/4 पार्ट ऑफ 1000 इज 250. एंड इफ आई टेक 3/4 ऑफ 1000, दैट मीन्स यहाँ पर 250 लोग अभी खड़े, यहाँ पर 250, अनदर 250. अगर ये थ्री पार्ट्स मैंने लिया ऑल टुगेदर, हाउ मेनी इट विल बी? 250 प्लस 250 प्लस 250, हाउ मेनी इट विल बी? 750. 3/4 of 1000 is 750. That means half of 1000 is 500, 1/4 of 1000 is 250, 3/4 of 1000 is 750. In the same way, if this whole numbers or in this whole circle there are 100 people, then half of 100 will be 50, just take one zero out. Half of 100 will be 50, half of 1000, half of 1/4 of 100 will be 25, 3/4 of 100 will be 75. 100 यहाँ पर है तो ये 50 होगा, यहाँ पर 100 है इट विल बी 25, यहाँ पर 100 है इट विल बी 75. दिस ऑल्सो यू हैव ऑलरेडी स्टडीड इन द प्रीवियस क्लासेस. एंड नाउ 1 किलोग्राम, इट्स अ किलोग्राम इज अ बिग यूनिट ऑफ वेट. वेट मेजर करने का एक बड़ा यूनिट है किलोग्राम. ओके, 1 किलोग्राम कितना ग्राम होता है? 1000 ग्राम. अगर हम गोल्ड वगैरह लेते हैं तो हम कौन सा मेजर, कौन सा यूनिट यूज़ करते हैं? ग्राम, मिलीग्राम वगैरह. हम किलोग्राम के हिसाब से गोल्ड नहीं लेते हैं क्योंकि गोल्ड इज़ वेरी प्रेशियस थिंग, मतलब उसका कॉस्ट बहुत ही ज़्यादा. इट्स वेरी नॉट प्रेशियस, इट्स वेरी कॉस्टली, बहुत ही कॉस्टली होता है. इसके लिए हम ज़्यादा गोल्ड एट अ टाइम खरीदते नहीं हैं, वी बाय गोल्ड इन ग्राम्स, हम ग्राम्स में खरीदते हैं, बराबर. तो वो जगह में हम राइस वगैरह खरीदोगे तो ग्राम्स में राइस खरीदोगे, हमारा यूज के लिए कंप्लीट नहीं पूरेगा, इट वॉन्ट बी सफिशियंट फॉर अस. तो हम किलोग्राम में, बराबर, ऐसे बड़े बड़े यूनिट में काउंट करेंगे. लेकिन 1 किलोग्राम राइस हम लोगे तो उसको अगर ग्राम में डिवाइड करोगे, छोटे छोटे यूनिट में अलग अलग करोगे, तो उसमें 1000 ग्राम्स इंक्लूडेड है. तो 1000 ग्राम्स इज इक्वल टू 1 किलोग्राम. सो हाफ किलोग्राम विल बी कितना? हाफ किलोग्राम होगा, हाफ, दिस इज हाफ, यू नो, हाफ किलोग्राम विल बी 500 ग्राम. ओके, अ क्वार्टर, 1/4, दैट इज अ क्वार्टर. क्वार्टर किलोग्राम कितना हुआ? 250 ग्राम. एंड 3/4 किलोग्राम, 3/4 किलोग्राम, दिस इज 3/4 किलोग्राम, इट विल बी 750 ग्राम. दिस इज हाफ, दिस इज अ क्वार्टर, अदरवाइज 1/4, दिस इज 3/4. ओके, 750 ग्राम. इसी तरह हर एक चीज़ को हम छोटे छोटे पार्ट में कर सकते हो. तो ये 500 ग्राम का मतलब इट इज़ नॉट इवन 1 किलोग्राम, इट इज़ लेस देन 1 किलोग्राम. तो इसे हम लिखेंगे, वापस इधर जाएंगे तो 1 किलोग्राम हो जाएगा. और इसको अगर किलोग्राम में, मतलब इस तरह नंबर में, अपॉन में नहीं चाहिए तो हम लिख सकते हैं, देखो 1000, दैट मीन्स 1000 ग्राम को, सॉरी 1 किलोग्राम को 1000 पार्ट्स में डिवाइड करेंगे तो ग्राम्स मिलेगा, बराबर. और उसमें से हमने कितना लिया है? 500 ग्राम सेलेक्ट किया हुआ है. 1 किलोग्राम को 1000 पार्ट्स में डिवाइड करके उसमें से 500 पार्ट लिया, दैट विल बी 500 ग्राम. सो इफ दिस नंबर इज रिटन इन डेसिमल फॉर्म, देन वी कैन राइट 1 2 3, दैट मीन्स 1 2 3, 3 places हमारा पॉइंट के बाद आएगा, सॉरी पॉइंट के बाद आएगा, 3 places, 1 2 3, देन वी विल पुट अ पॉइंट. सो इट विल बी 0.500. सो वी कैन राइट 0.500 किलोग्राम इफ वी चेंज्ड इनटू किलोग्राम.
कुछ समझ में आ रहा है या कन्फ्यूजन हो रहा है? 1 किलोग्राम या 1000 ग्राम को हम 1 किलोग्राम बनाते हैं, तो 500 ग्राम दैट इज़ नॉट इवन 1 किलोग्राम, 1 किलोग्राम से भी कम है। दैट मीन्स 1000 ग्राम को 1000 पार्ट में से हमने 500 पार्ट सिर्फ लिया है, तो इसका मतलब होता है कि 500 पार्ट्स वी हैव टेकन आउट ऑफ 1000 पार्ट्स। सो इसको जिस तरह हमने पहले आपको एक्सप्लेन किया था कि कैसा पॉइंट में कन्वर्ट करते हैं डेसिमल में, तो 1, 2, 3 जीरोस इन द डिनोमिनेटर, तो 1, 2, 3 नंबर्स आफ्टर द पॉइंट और नथिंग इज लेफ्ट इन द न्यूमरेटर, सो वी पुट जीरो, सो 0.500 किलोग्राम। एंड इन द सेम वे दिस कैन बी रिटन एज 0.250 किलोग्राम एंड 750 ग्राम कैन बी रिटन एज 0.750 किलोग्राम। ओके, सी वन मोर एग्जाम्पल आई एम गिविंग यू ऑल नो दैट 1 मीटर इज इक्वल टू 100 सेंटीमीटर। आपके जो स्केल में छोटे छोटे लाइन्स जो होते हैं एकदम बारीक, वो मिलीमीटर होता है, वो 10 मिलीमीटर कंप्लीट हो जाएगा, बारीक बारीक 10 लाइन्स हो जाएगा, तो आपको नेक्स्ट सेंटीमीटर का नंबर दिखेगा, बराबर है? 2 सेंटीमीटर का 2 नंबर्स जो है उसके बीच में आपको 10 छोटे छोटे डिविजन मिलेगा, दैट मीन्स 10 मिलीमीटर मिलकर 1 सेंटीमीटर होता है। उसी तरह 100 सेंटीमीटर अगर आप कंटिन्यू ड्रॉ करोगे लाइन, तो वो पूरे 100 सेंटीमीटर का लाइन मिलकर 1 मीटर होता है, तो 1 मीटर में 100 सेंटीमीटर है। ओके, सो आई हैव रिटन 100 सेंटीमीटर, दैट मीन्स 1 मीटर को मैंने, ये दिस इज 1 मीटर, जस्ट इमेजिन दैट इसके अंदर 1 मीटर है, वो 1 मीटर को मैंने क्या किया, सेंटीमीटर में कन्वर्ट किया, तो इसी दिस इज 100 सेंटीमीटर। 1 मीटर का मैंने 100 पीसेस किया एंड आउट ऑफ दैट 100 पीसेस, 100 पीसेस सेंटीमीटर, 100 सेंटीमीटर को पूरे के पूरे 100 मैंने ले लिया, दैट मीन्स द वन होल, इन द होल वी से दैट इट इज मीटर। 100 सेंटीमीटर को मतलब ये 1 मीटर को लिया मैंने, सेंटीमीटर में पीसेस किए और उसमें से पूरे के पूरे मैंने सेलेक्ट भी किया, दैट मीन्स इट द होल, बराबर, सो 1 मीटर हुआ। वही 100 सेंटीमीटर में से अगर मैंने समझो 100 सेंटीमीटर में से 100 छोटे छोटे पीसेस में से आई हैव टेकन ओनली 50 सेंटीमीटर, आउट ऑफ हाउ मेनी 100 सेंटीमीटर में से आई हैव टेकन ओनली 50 सेंटीमीटर। ओके, सो नाउ आई एम राइटिंग दिस नंबर इन टू डेसिमल फॉर्म, तो यहाँ पे कितने 1, 2, 2 0 इन द डिनोमिनेटर, सो आई हैव टू कीप 2 places आफ्टर डेसिमल पॉइंट एंड देन नथिंग इज हियर लेफ्ट, सो वी कैन राइट 50 सेंटीमीटर इन टू 0.50 मीटर। Another one, 25 centimeter equals, that means out of 100 centimeter, that means 1 meter, 100 centimeter means it is 1 meter, I have taken only 25 centimeter. So this can be written in the decimal form as, see, 2 zeros, so 2 numbers after the point. And then nothing is left in the numerator, we can put a 0, this much meter. Got it? Another one. I have taken 75 centimeter. That means 75 parts I have taken from 100 parts. 1 meter था मेरे पास, उसको 100 parts में 100 centimeter में मैंने divide किया हुआ है. Out of those 100 centimeter, I have taken 75 centimeter. That means centimeter, you can cut it out. So, 2 zeros में इधर 2 digit जाएगा, 7 or 5 2 digit हुआ. Then we can keep the decimal point and nothing left here. So, 0.75 meter. So 75 centimeter will be 0.75 meter. 25 centimeter can be written as 0.25 meter. 50 centimeter can be written as 0.50 meter. 100 centimeter can be written as 1 meter. So all these are less than 1 meter. Okay. Now let's start the question here. I have already read the question and explained it. Now let's see how much kilogram, how many kilograms of potatoes she bought. 3/4 kilogram. Okay, potatoes she brought how much? 3/4 kilogram. 3/4 kilo. 3/4 kilo kilogram, which is equal to 1 kilogram means 1000. 1000 ka 3/4, that means 750 grams. 750 grams, which can be written just like I told you,
जस्ट नाउ विच कैन बी रिटन इन द डेसिमल फॉर्म 0.750 किलोग्राम 0.750 किलोग्राम, क्योंकि ये कितना को हमने डिवाइड किया है, 1 किलोग्राम दैट इज 1000 ग्राम को 750 में, मतलब 1000 ग्राम को डिवाइड करके, 1 ग्राम को 1000 पीसेस में डिवाइड करके उसमें से 750 पीसेस लिया हुआ है. सो द डिनोमिनेटर हियर इज 1000, तो 1000 750 अपॉन 1000 को हमने किलोग्राम में किया. नाउ द नेक्स्ट वन इज अनियन. अनियन अनियन हाउ मच? 1 किलोग्राम, दैट मीन्स 1000 ग्राम्स. ओके, वी कैन से 1000 ग्राम्स. आई हैव रिटन ओनली 100, ओके, मेकिंग दिस 1000 ग्राम्स. सो आई कैन राइट 3 zeros here and 1 year, पॉइंट किलोग्राम. दैट मीन्स 1 किलोग्राम ओनली, बिकॉज दर इफ यू पुट जीरोस आफ्टर पॉइंट, दो जीरो डू नॉट हैव एनी वैल्यू. वो जीरो को कोई वैल्यू होता नहीं है. ओके, नाउ हाफ अ किलो कैबेज. कैबेज इज हाफ किलो. हाफ किलो मीन्स यू नो 500 ग्राम्स. दैट मीन्स वी कैन राइट यर 0.500 किलोग्राम. नाउ वॉट एल्स? कैबेज ओवर देन अ क्वार्टर किलोग्राम ऑफ टोमेटोज. अ क्वार्टर किलोग्राम ऑफ टोमेटो. टोमेटोज क्वार्टर किलो, अ क्वार्टर 1/4 किलोग्राम. दैट मीन्स 250 ग्राम, विच इज इक्वल टू 0.250 किलोग्राम. ओके, नाउ वी आर गोइंग टू ऐड दिस टोटल. जीरो एंड देन 5 + 5 = 10, वन कैरी. 7 + 1 = 8, दैट कैरी आई एडेड. ओके, 8 and 5 = 13, 13 + 2 = 15, 15 + 5 अगेन कैरी 1, 1 + 1 = 2. सो वी गॉट 2500 ग्राम. दैट मीन्स 3 digits यू टेक हियर, दैट इज 500, एंड हियर 2 लेफ्ट किलोग्राम. 2 किलोग्राम 500 ग्राम, अदरवाइज 2.5 ग्राम किलोग्राम. दिस कैन बी, दिस 2.500 किलोग्राम कैन बी रिटन एज 2.50 किलोग्राम, बिकॉज लास्ट जीरो आफ्टर पॉइंट, लास्ट जीरो दैट यू हैव टू कीप इन माइंड. आफ्टर पॉइंट, पॉइंट के बाद लास्ट जीरो डज नॉट हैव एनी वैल्यू, तो ये जीरो हम निकाल सकते हैं. ओके, दिस कैन ऑल्सो बी रिटर्न एज 2.5 किलोग्राम ऑल्सो, बिकॉज दिस इज अगेन लास्ट जीरो. लास्ट में पॉइंट के बाद जितने भी जीरो लास्ट में होते हैं उनको सबको रिमूव कर सकते हैं. अनदर एग्जाम्पल आई विल शो यू, दिस आंसर फिनिश्ड. ओके, अनदर एग्जाम्पल आई विल शो यू. 7.8900 कैन बी रिटर्न एज 7.89. ये जीरो दोनों निकाल सकते हैं, बट सपोज 7.8090, देन यू कैन रिमूव दिस जीरो. 7.809 शुड बी रिटर्न. लास्ट वाला जीरो सिर्फ निकाल सकते हो. कभी हो सकता है ये जब पॉइंट होगा तो, सपोज वी हैव 8000 या 8900, वी कैन नॉट रिमूव दिस जीरो. इफ यू रिमूव दिस जीरो, दैट नंबर विल बिकम 89. वी कैन नॉट राइट लाइक दिस 8900 इज इक्वल टू 89, इट्स नॉट पॉसिबल. सो दिस इज नॉट करेक्ट. बट इफ इट इज 0.8900, अगर ऐसा होता देन वी कैन राइट 0.89, क्योंकि पॉइंट के बाद का लास्ट का जीरो को कोई वैल्यू नहीं होता. ओके, सो माय डियर स्टूडेंट्स, हम नेक्स्ट वीडियो में इसको कंटिन्यू करेंगे. ओके, तब तक के लिए बाय.